लो जी, कश्ती राइड। ये अपने मछली फार्म में राइड है। ये जिला सियालकोट, तहसील समbriयाल, पिंड कोटदीना, गाँव कोटदीना है। वहाँ पे ये मछली फार्म है और ये अपना ही है फयाज जट साहब का। अब ये यहाँ पे ना जाल लगा रहे हैं। ये देखा, ये जो से ऊपर ऊपर फोम बनी हुई है ना, इधर जाल लगा रहे हैं। और फिर हम जाल लगा रहे हैं। फिर ये हम इन जाल को उठा कर यहाँ से नीचे से ना फिश मछली जो सी होती है ना, फिर उसको निकालेंगे। देखें।